एक बार की बात है, जंगल में एक हाथी और बंदर रहते थे। बंदर हमेशा फुर्तीला और चालाक था, जबकि हाथी बड़ा और शांत स्वभाव का था। एक दिन बंदर ने हाथी का मजाक उड़ाते हुए कहा, तुम इतने भारी हो, पेड़ पर चढ़ भी नहीं सकते। हाथी मुस्कुराया और बोला, सच्ची ताकत दिखावे में नहीं, काम में होती है। अगले दिन जंगल में आग लग गई। हाथी ने अपनी सूंड से पानी भरकर आग बुझाई और सभी जानवरों को बचाया। बंदर ने अपनी गलती समझी और हाथी से माफी मांगी। दोनों दोस्त बन गए और खुशी खुशी रहने लगे।